नमस्कार, मैं हूं मीनू गुप्ता और आपका स्वागत करती हूं मेरे किचन में। आज मैं क्लासिक रेसिपी इडली शेयर करूंगी आपके साथ। इसके लिए हमने यहाँ पर लिया 1 कटोरी दही और 1 कटोरी हमने लिए सूजी रवा और 1 टमाटर, थोड़े से करी पत्ते और 1 इनो का पाउच। 1 चम्मच लिए उड़द की धुली दाल, 1 चम्मच चना दाल, स्वाद अनुसार नमक, चुटकी भर हींग, 1 चम्मच राई दाना और 2 हरी मिर्ची बारीक चॉप करी हुई, 1 साबुत लाल मिर्ची, खड़ी लाल मिर्ची ले लें और थोड़े से काजू है जिनके 1-1 काजू के 2-2 टुकड़े कर लें। और कढ़ाई के अंदर हम तेल डालेंगे। तेल में यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको ज़्यादा तेल गर्म करके होने के पर इसको ठंडा कर लेंगे। और अब इसमें डालेंगे राई। हमने यहाँ पर सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आपको जो पसंद है वो ऑयल जो खाते हो आप इस्तेमाल कर लें। और इसमें डालेंगे उड़द दाल और 1 चम्मच डालेंगे चना दाल और चुटकी पर डालेंगे इसके अंदर हींग और अब इसमें डालेंगे थोड़े से काजू। थोड़े काजू इसके लिए रख ले, थोड़े से काजू बाद में काम आएंगे, थोड़े इसमें डाल लें आप इडली सब लोग बनाते होंगे पर आज मैं उसमें थोड़ा सा हेल्दी ट्विस्ट दूंगी, तो आप ध्यान से देखें। आप इस मेथड के साथ बनाएंगे तो आपकी परफेक्ट इडली बनकर के तैयार होगी। अभी हमारी हल्की ब्राउन हो चुकी है दाने, तो अब इसमें हम डालेंगे 1 कटोरी सूजी। ज्यादा पतली सूजी का आप इस्तेमाल ना करें और इसे हल्की आंच पर ही सिर्फ 5 मिनट के लिए भूनेंगे। कोई ब्राउन नहीं करनी सूजी को, सिर्फ हल्का सा मिलाना है। अब इसमें हम 1 जो साबुत लाल मिर्ची ली थी उसको 2 टुकड़ा करके हम डाल देंगे इसके अंदर। अगर तेल में डाल दें पहले तो वो ठीक है ज्यादा। लाल मिर्ची हमने डाल दी, इसको 2 मिनट तक और चला लेंगे और चलाने के बाद इसको ठंडी होने के लिए रख देंगे। जब तक सूजी हमारी ठंडी हो रही है तब तक हम इसमें दही के अंदर मसाला मिला लेते हैं। दही में हमने डाला है स्वाद अनुसार नमक, जितना नमक चाहिए उतना आप डाल लें। हमने 1 चम्मच नमक डाला है। 2 हरी मिर्ची बारीक चॉप करके लिए, अगर आप ज्यादा तीखा खाते हैं तो आप और हरी मिर्ची डाल लें। और अब इसमें डालेंगे करी पत्ता। हमने यहाँ पर साबुत करी पत्तों का इस्तेमाल किया है, आप इसे एक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। धनिया भी बारीक चॉप करके आप इसमें डाल लें। और इसमें आप चाहो तो सांभर मसाला भी 1 चम्मच मिला सकते हैं। हमारी सूजी यहाँ पर ठंडी हो चुकी है और अब इसमें मिला देंगे दही। हमने इसमें 1 कटोरी सूजी ली और 1 कटोरी दही मिलाया। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। घोल ना ज्यादा गाढ़ा हो ना ज्यादा पतला हो। अगर आपका ज्यादा गोल गाढ़ा होगा तो इडली हमारी फट जाएगी और पतला होगा तो वो फूलेगी नहीं। आप इस चीज का थोड़ा ध्यान रखें। और अब इसमें आधी कटोरी पानी और मिला देंगे। आपका घोल अच्छे से बनना चाहिए, आपकी परफेक्ट इडली बनकर के आपकी तैयार होगी। घोल हमारा बन चुका है और अब हम इस तरफ जो इडली का सांचा है इसमें हम 1-1 बूंद तेल लगा लेंगे अच्छे से। और अब इसमें रख देंगे काजू, 2-2 टुकड़े जचा लें काजू के। और ये जो इडली मेकर है इसके अंदर हम पानी डालेंगे। 2 ग्लास इसके अंदर पानी डाल देंगे। जब तक पानी उबल रहा है हमारा, इधर हमने काजू रख लिए हैं और अब इसमें डालेंगे हम टमाटर की आधी-आधी स्लाइस रख देंगे। पतली पतली स्लाइस काट लें एकदम और रख दें इस तरह। और इसमें आप धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। अगर आप काजू नहीं डालना चाहते तो आप धनिया पत्ती डाल लें, आपके पास
अगर टमाटर ना हो तो आप थोड़े से करी पत्ता भी रख सकते हैं और थोड़ी गाजर कस के डाल सकते हैं आप। अभी गाजर का सीजन नहीं है तो मैंने गाजर नहीं डाली, अगर गाजर हो तो आप गाजर डाल लें उसके ऊपर। और अब इसमें हम घोल के अंदर अब डालेंगे इनो। इनो डालने के बाद हम 1 चम्मच पानी डालेंगे, इसको 1 से 1.5 चम्मच हमने पानी लिया और इसको मिला देंगे ताकि अच्छे से इनो हमारे घोल में मिल जाए। इसको ज़्यादा नहीं चलाना है, सिर्फ थोड़ी बहुत देर चला लेंगे। और ये देखिए अच्छे से हमारा बैटर तैयार हो गया है और इसे हम सांचे के अंदर भर देंगे। एक बार भर ले, फिर छोटी चम्मच की सहायता से आप इसे सेट कर लेना। इस तरह से हम सारे सांचे में घोल तैयार कर लेंगे भर करके। और पानी हमारा उबलने लग गया, अब इसमें हम रख देंगे ये इडली के सांचे में घोल भरा हुआ और ढक्कन लगा देंगे 15 मिनट के लिए। ये 10 मिनट में भी बन सकती है, आप इसे बीच में चेक कर लें। ये हमारे 10 से 15 मिनट हो चुकी है। इस तरह पानी का हाथ लगा करके आप चेक कर लें, छुरी से भी चेक कर सकते हैं। और अब ये ठंडी हो चुकी, ठंडी होने पर ही इसे निकालें, आप गरम गरम ना निकालें। और इस तरह से आप निकाल लें। मैं थोड़ी हल्की गर्म ही निकाल रही हूँ तो इसमें थोड़ा लगा हुआ है, अगर आप ठंडी निकालेंगे तो ये बिल्कुल नहीं चिपकेगी। अब ये देखिए कितनी स्पंजी बन करके तैयार हो रही है और स्वाद तो इसका खाएंगे तभी आपको पता लगेगा। अब प्लीज़ ये बनाने के बाद आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बनाइए ये आपको कैसी लगी। अगर आपको जल्दी में सांभर नहीं बनाने का मन कर रहा है तो आप ऐसे यूं ही खा लें। इसे आप हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब कर लें आप अगर आप पहली बार देख रहे हो। थैंक यू।